दोस्तों, आप में से अगर किसी को खांसी है, वो खांसी खुश्क है या बगलमी है, या उस मरीज़ को सांस के अंदर दुश्वारी है, वो एलर्जी की वजह से है या दमा की वजह से है, तो वो मरीज़ किसी भी करीबी मेडिकल स्टोर या फार्मेसी से जाके ये सिरप लेके बिल्कुल सेहतयाब हो सकता है। दोस्तों, बेहतर रिज़ल्ट हासिल करने के लिए बेहतर यही है कि आप इसका जो डोज़ है वो 1 से 2 चम्मच दिन में 2 से 3 बार इस्तेमाल कर सकते हैं, और बेहतर यही है कि आप नीम गर्म पानी में मिक्स करके इस्तेमाल करें। अगर आप इस सिरप के बारे में मज़ीद तफ़सील से जानना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल अहमद फ़ार्मेसी पे विज़िट करें।